हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल ऑल अबाउट हेयर। कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको लॉन्ग हेयर में फुल लेयर्ड हेयर कट दिखाऊंगी। फ्रंट से लेके बैक तक करेंगे हम लेयर्ड हेयर कट। और आप लॉन्ग लेंथ इनकी देख सकते हो। मैंने ये 8-9 महीने पहले रिबॉन्डिंग की थी और आप हेयर भी देख सकते हो, काफ़ी बड़े हैं इनके हेयर। मैंने उसी टाइम थोड़ा सा हेयर कट किया था इनके हेयर में, और 9 महीने बाद कर रही हूँ अब, जो कि 2 मुँह के हेयर हो गए हैं थोड़े बहुत, उन्हें निकालूंगी। और लेंथ भी इनकी ऐसे ही रहेगी, बट जो थोड़े पतले हेयर है वही कट करूँगी। और आप लुक देखेंगे कितना अच्छा आएगा। ऐसा नहीं है कि आपके बाल लंबे और पतले हैं तो कोई हेयर शूट नहीं करेगा, अच्छा लगता है। थोड़े थोड़े लेंथ भी हमारी निकल जाती है और हेयर का लुक भी, और हमारा कट भी अच्छा आता है। इसमें हमें लॉन्ग लेंथ भी मिल जाती है। तो सबसे पहले मैंने सेक्शन बांध लिए, बट इसमें सेक्शन की भी कोई ज़रूरत नहीं है। ईयर टू ईयर आप अलग निकाल लेंगे और उसके बाद फ्रंट से बैक तक 2 सेक्शन अलग कर लेंगे। और यहाँ पर फिर बालों को अच्छे से गीला करेंगे। बाल एकदम गीले हो जाने चाहिए आपके। और कटिंग शीट लगा लेंगे अच्छे से। उसके बाद हम लेंगे ईयर टू ईयर पार्टिंग इस तरीके से। और यहाँ पर जब हम इसको स्ट्रेट में ही कट करेंगे तो हमारे कान के पास का एरिया थोड़ा लॉन्ग आएगा, और जो हमारा फोरहेड के पास का एरिया होता है वो खुद ब खुद थोड़ा शॉर्ट आएगा, क्योंकि हम पूरे बालों को स्ट्रेट करके ले रहे हैं फ्रंट में, और साइड का एरिया खुद ब खुद लॉन्ग हो जाएगा। तो जैसे कि वो लॉन्ग होगा उसी के अकॉर्डिंग हम कट करते जाएंगे। आप देख सकते हो बाल छोड़ने के बाद बीच में से ऊंचे और साइडों से नीचे आ गए हैं। तो ये बहुत आसान और इजी तरीका होता है हमारा लेयर्ड हेयर कट करने का। और ये जो देखते हो साइड सेक्शन, हमने एक गाइडलाइंस जो बनाई है इसके अकॉर्डिंग ही हम कट करते जाएंगे। बैक से थोड़े थोड़े सेक्शन उठाते जाएंगे और इनके साथ मिक्स करते हुए आप कट करते जाएंगे। इस तरीके से पूरा कट होगा हमारा। और पहला भी मेरा वीडियो है नेचुरल्स ब्यूटी वर्ल्ड पे, आप फुल लेयर्ड हेयर कट का अपने बालों पर खुद कैसे करें, अगर वो देखना चाहते हैं तो आप वहाँ पर प्लेलिस्ट में जाके सर्च कर सकते हैं। आपको सभी वीडियोस वहाँ मिल जाएगी हेयर कट की, और काफ़ी आसानी से आप अपने हेयर में भी कर पाएंगे। तो एक एक सेक्शन निकालेंगे। अगर आपके बाल थोड़े पतले हैं तो थोड़ा पतला पतला ही सेक्शन निकाल लें, और हैवी है तो थोड़ा मोटा मोटा, क्योंकि ज़्यादा अगर आप एकदम से मोटे मोटे सेक्शन लेके पतले बालों में करोगे तो आपकी लेंथ बहुत ज़्यादा शॉर्ट हो जाएगी और बाल जल्दी ख़त्म भी हो जाएंगे। आप लेंथ से लेंथ मिलाते हुए कट करेंगे, गाइडलाइन से मिलाते हुए। और आप देख रहे हो जिस तरीके से मैं कर रही हूँ, बिल्कुल आपको लॉन्ग हेयर रखने हैं तो लॉन्ग करेंगे इस तरीके से ले जाते हुए। अगर आपको शॉर्ट करने हैं तो थोड़ा सा और लेंथ को फ्रंट से ही शॉर्ट कर लेंगे। इसके बाद हम लास्ट में इनको फ्रिंज कट भी दूंगी मैं फ्रंट में, ताकि और अच्छा लुक आ जाए। बट पहले अपना फुल लेयर्ड हेयर कट करूँगी, और एक एक पतले पतले सेक्शन लेते जाएंगे। फुल सेक्शन में जो हम पीछे से पार्टिंग निकाल रहे हैं वो भी स्ट्रेट में ही निकालेंगे। कई बार हम तिरछी भी निकालते हैं, बट आज मैं स्ट्रेट ही निकाल रही हूँ, पतली पतली। इस तरीके से फुल में कर लेंगे। आप देख रहे हो मैंने एक साइड का पूरा कर लिया है और काफ़ी अच्छा लुक आएगा। और ये लास्ट कर रही हूँ मैं। गाइडलाइंस मिलाते हुए करेंगे जिससे कि आपके बाल ऊंचे नीचे भी नहीं होंगे, और बैक में भी शेप बहुत अच्छी आएंगी और स्टेप भी बहुत अच्छे आएंगे। ये आपको वी शेप का लुक तो देगा ही देगा बैक से, बट बहुत अच्छे स्टेप भी मिलेंगे इसमें आपको। दूसरी साइड आ जाएंगे और दूसरी साइड के बालों में भी इसी तरीके से बाल आपके अच्छे से गीले होने चाहिए, हेयर कट तभी अच्छा हो पाएगा। दूसरी तरफ भी इसी तरीके से गाइडलाइंस मिलाते हुए कट करेंगे। और जो भी आपको कोई छोटे बड़े दिखाई देंगे इस तरीके से कट करते रहेंगे। देख रहे हो आप मैं कितने पतले पतले सेक्शन ले रही हूँ, उसी के अकॉर्डिंग कट करूँगी, क्योंकि इन्हें लेंथ पूरी नहीं निकलवानी थी, इन्हें काफ़ी ज़्यादा लेंथ चाहिए थी अपने बालों की। बट जो 9 महीने में बढ़े हुए बाल हैं या डैमेज हो गए हैं थोड़े बहुत, वही निकलवाने हैं। तो आप इस तरीके से लॉन्ग लेंथ पर भी ये हेयर कट कर सकते हो और आपके बाल भी अच्छे रहेंगे। और जब हमारे रफ हेयर निकल जाते हैं तो हमें लुक भी काफ़ी अच्छा मिलता है अपने बालों का। इस तरीके से पूरा हेयर कट करते जाएंगे हम, और काफ़ी आसान तरीका हो जाएगा ये हेयर कट करने के लिए आपके लिए। और लेयर्स देख रहे हो हमारी कितनी अच्छी बन के आएगी। आज मैं आपको ड्रायर भी बताऊंगी किस तरीके से करेंगे ड्रायर साथ के साथ। और आपने अभी तक मेरे चैनल को लाइक नहीं किया या सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। साइड में जो बेल बटन है उससे ज़रूर दबाएं, ताकि आप मेरी नई वीडियो से अपडेट रहें। मैं काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊंगी आपके लिए। ब्राइडल सीजन आ रहा है तो ब्राइडल वीडियोज़ देखना चाहेंगे तो आप नेचुरल्स ब्यूटी वर्ल्ड पे देख लेंगे। काफ़ी अच्छे अच्छे हैं मेरे ब्राइडल वीडियो, और अभी और अच्छे अच्छे डालूंगी आप लोगों के लिए। तो इसीलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और ढेर सारे कमेंट ज़रूर करें। तो इसके बाद हमारा पूरा हो जाएगा दोनों साइड का कट। मैं यहाँ पर दूंगी नोचिंग। नोचिंग हम सारे बालों को एक बार उठा लेंगे, उसमें हमारा पंख जैसा लुक मिलता है हमारे बालों को। आप चाहे तो इस तरीके से भी कर सकते हैं, बट नोचिंग करेंगे तो काफ़ी अच्छा लुक आएगा। और इस तरीके से करेंगे नोचिंग। यहाँ से बालों को उठाते जाएंगे, अपनी कैंची को बिल्कुल खड़ा हुआ रखेंगे और बीच में से धीरे धीरे से कट करेंगे।
इस तरीके से लेते जाएंगे और स्ट्रेट सीज़र को पकड़ेंगे और हल्का हल्का सा बीच में से इस तरीके से कट करेंगे ताकि बड़े छोटे हो जाए हमारे बाल। जब हम सीज़र लगाते हैं तो बिल्कुल स्ट्रेट हो जाते हैं, लेकिन जब नोचिंग करते हैं तो हमारे बाल थोड़े से बड़े छोटे हो जाते हैं और पंख जैसा लुक मिलता है हमारे हेयर कट को। तो दोनों तरफ से ही नोचिंग करेंगे हम, इस टाइप का लुक आ जाएगा कुछ हमारे बालों का। और स्ट्रेट हेयर में काफ़ी अच्छा लगता है ये हेयर कट। इस साइड भी आएंगे हम और इस तरीके से करेंगे अपनी सीज़र को खड़ा करके नोचिंग। डिफरेंट तरीके से लुक मिलेगा, आप चाहे तो उस तरीके से भी कर सकते हैं, बट नोचिंग के साथ करेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा आपको ये हेयर कट। पूरे हेयर को उसी तरीके से एक एक सेक्शन निकाल के करेंगे मिक्स करते हुए। इसमें चाहे तो आप थोड़े मोटे सेक्शन ले सकते हैं नोचिंग में। और ये हो जाएगा हमारा लास्ट। और भी मेरे हेयर कट के वीडियो देखना चाहते हैं तो आप चेक कर लेंगे वीडियो प्लेलिस्ट में जाके। आप देख सकते हो कितना अच्छा लुक आएगा हमारा। और ये बैक से भी आप देख सकते हो, जब हम बैक में लेके जाएंगे कितनी अच्छी लेयर्स आएंगी हमारे हेयर पर। शाइनिंग भी देख सकते हो, जो रफ़ हेयर थे वो बिल्कुल निकल गए हैं। तो थोड़े से भी हेयर कट करने के बाद भी हमारे बालों में अच्छा लुक मिलता है। हमें ऐसा नहीं है कि ज़्यादा हेयर कट करें, ज़्यादा बालों की लेंथ कम कर दे और तभी हमें अच्छा लुक मिले। ये आप देख सकते हो पूरी लेंथ है और इनके स्टेप भी कहाँ से शुरू हो रखे हैं। ये हो जाएगा हमारा फुल लेयर्ड हेयर कट। इसमें पोनी करें, खुले रखें, किसी भी तरीके से कर सकते हो। और रिबॉन्डिंग भी आप देख रहे हैं 9 महीने की है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई है। काफ़ी अच्छे बाल हैं और ऐसे की ऐसे है और इनकी आराम से लॉन्ग टाइम चलती है। तो ये फ्रंट से भी आप लुक देख लेंगे विदाउट ड्रायर। इसके बाद मैं थोड़ा सा आपको हल्का सा ड्रायर करके दिखाऊंगी। ड्रायर के लिए पहले हम बालों को अच्छे से थोड़ा सा सुखा लेंगे अगर आपके ज़्यादा हेयर गीले हैं तो। यहाँ मैं चोबा का हेयर ड्रायर यूज़ कर रही हूँ और वेगा का ब्रश यूज़ कर रही हूँ। और सबसे पहले फ्रंट से ही करेंगे, अंदर की तरफ ही फोल्ड करूँगी मैं। इस तरीके से फोल्ड करेंगे ड्रायर से अपने बालों को। और ये जो ड्रायर मैं यूज़ कर रही हूँ चोबा का है, ये आपके रिबॉन्डिंग में भी काफ़ी अच्छा काम करके, क्योंकि हमें थोड़ा सा ज़्यादा फास्ट वाला ड्रायर चाहिए होता है जो हमें काफ़ी अच्छी स्टीम दे। तो ये हो जाएगा हमारा ड्रायर फ्रंट से। इसी के अकॉर्डिंग सारे बालों को लेते हुए एक एक सेक्शन जिस तरीके से हमने कट किया था उसी तरीके से ड्रायर करते जाएंगे अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए। अगर आपके बाल कर्ल है तो आप ब्लो ड्रायर करेंगे, क्योंकि इनके तो स्ट्रेट है तो मुझे ब्लो ड्रायर की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। अगर आपके बाल थोड़े से कर्ल हैं और आपने ये कट कराया तो ब्लो ड्रायर करेंगे ताकि बाल आपके स्ट्रेट हो जाएं और अच्छे लगें। इस तरीके से ही पूरा ड्रायर कर लेंगे, आप देखेंगे कितना अच्छा लुक आएगा हमारे हेयर कट का ड्रायर के बाद भी। और लेयर्स भी हमें बहुत अच्छे तरीके से दिखाई देती हैं फिर हमारी। अब हम सेकंड साइड चलेंगे, इधर भी इसी तरीके से कर लेंगे। ब्लो ड्रायर को हम इस तरीके से करते हैं अंदर से लेते हुए बाहर की तरफ। ब्लो ड्रायर से क्या होता है, हमारे बालों में एक तो बाउंस आ जाता है और ऊपर से थोड़े कर्ली हेयर होते हैं तो वो बिल्कुल स्ट्रेट हो जाते हैं और काफ़ी अच्छे भी लगते हैं। पूरे हेयर में मैं इसी तरीके से कर लूँगी। सेकंड स्टेप उठाएंगे, सेकंड स्टेप भी आप इसी तरीके से कर लेंगे। आप चाहें तो किसी की हेल्प ले सकते हैं, अकेले नहीं हो पाता है क्योंकि कई बार मुझे भी प्रॉब्लम हो जाती है, बट आज मैं अकेली ही हूँ तो मुझे अकेले ही करना पड़ रहा है। और आप इन गर्ल्स पे ब्राइडल मेकअप देखना चाहते हैं तो मेरे वीडियो है ब्राइडल मेकअप के हेयर स्टाइल के, आप दोनों पे देख सकते हैं। और सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पर आकर दोनों चैनल को सब्सक्राइब करके बहुत अच्छे तरीके से सीख सकते हैं मेकअप या पार्लर से रिलेटेड कुछ भी। अगर आप फ्रिंज कट करना चाहते हैं फ्रंट से थोड़ा और छोटा तो कर सकते हैं। तो ये लुक आएगा हमारा हेयर का। इस तरीके से दूसरी साइड का भी आप लुक देख लेंगे। दूसरी साइड हमें ये लुक मिलेगा। जब इनके पंख जैसा हमें लुक दिखाना होगा तो हम बालों को अंदर से बाहर की तरफ लाएंगे, इस तरीके से ये लुक मिलेगा हमें। और आपको मेरा वीडियो पसंद आया और तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें और ढेर सारे कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू।